क्या आपने कभी अपने घर को नम, चिपचिपा या यहाँ तक कि हल्की सी बदबू महसूस की है? ये हवा में ज्यादा नमी की अलामत है। घर का डिह्यूमिडिफायर बिल्कुल इसी मसले को हल करने के लिए डिजाइन किया गया है। इसका बुनियादी मकसद घर के अंदर नमी की सही सतह को कम करना और उसे बरकरार रखना है। नम हवा को खींचकर, इजाफी पानी को निकालकर और खुश्क हवा को कमरे में वापस छोड़कर डिह्यूमिडिफायर एक ज्यादा आरामदेह और सेहतमंद माहौल पैदा करने में मदद करता है। नमी को कंट्रोल करना जरूरी है क्योंकि बहुत ज्यादा नमी मोल्ड की नश्वोनुमा, धूल के जर्रात और फर्नीचर, दीवारों और इलेक्ट्रॉनिक्स को नुकसान पहुंचा सकती है। अपने घर में डिह्यूमिडिफायर के साथ आप अपनी जगह की हिफाजत कर सकते हैं, हवा के मेयार को बेहतर बना सकते हैं और हर रोज ताज़ा, साफ सुथरे माहौल से लुत्फ अंदोज हो सकते हैं।